आज मैं आपको सोलर सिस्टम के सारे प्लैनेट्स की आवाजों को सुनाने वाला हूँ। देखो, ऐसे तो स्पेस में साउंड ट्रेवल ही नहीं करता, और साइंटिस्ट ने इन आवाजों को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के फॉर्म में रिकॉर्ड करके आपके सामने पेश किया है। सबसे पहले मर्क्यूरी, वीनस, मार्स, जुपिटर, सटर्न, यूरेनस, नेपच्यून, हमारी पृथ्वी। प्रेशर नहीं है, चुरा लो। आपको कौन सी आवाज सबसे खतरनाक लगी, कमेंट में जरूर बताएं।